हेलो, आज हम बनाने जा रहे हैं ब्रेड पोहा। चलिए बनाना स्टार्ट करते हैं। मैंने यहाँ 3 प्याज लिया है, बारीक बारीक काट लिया है। 3 टमाटर हैं। नमक लिया है टेस्ट के अकॉर्डिंग। 1 चम्मच काली मिर्ची पाउडर है। 1 टेबल स्पून विनेगर है। 1 टेबल स्पून सॉस है। आधा चम्मच हल्दी है और आधा चम्मच लाल मिर्ची पाउडर है और राई के दाने हैं। और मैंने यहाँ 10 ब्रेड पीस लिए हैं। अब हम ब्रेड को कट कर लेंगे। मैंने यहाँ ब्रेड को स्क्वायर में कट कर लिया है, छोटे छोटे। मैंने यहाँ सारी ब्रेडों को कट कर लिया है। बनाने स्टार्ट करते हैं। मैंने कढ़ाई ली है, उसमें 1 टेबल स्पून ऑयल डाल दूंगी। मैंने यहाँ राई के दाने डाल दिए हैं। अब हमें प्याज ऐड करना है। हमें थोड़ी देर प्याज को भूनना है गोल्डन ब्राउन होने तक। गोल्डन ब्राउन हो गए हैं प्याज। हम इसमें टमाटर ऐड कर देंगे। टमाटर को भी हमें 2 मिनट भूनना है। मैंने यहाँ मसाले ऐड करते हैं। हल्दी पाउडर डाल दिया है, मिर्च पाउडर भी डाल दिया है। थोड़ा सा भून लेते हैं। थोड़ा सा पानी डाला है यहाँ पे, इससे टमाटर हमारे थोड़े सॉफ्ट हो जाएंगे। यहाँ सारा ब्रेड डाल देते हैं। हमने सॉल्ट ऐड कर दिया है अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग। काली मिर्ची पाउडर डाला है और विनेगर डाला है और हम केचप ऐड कर देते हैं। हमें इसको अच्छे से मिलाना है। हमारा ब्रेड पोहा बन के रेडी है। हमने अच्छे से इसको मिक्स कर लिया है। हमने इसमें थोड़ा सा हरा धनिया डाल दिया है काट के बारीक। अब हम इसको सर्व कर लेते हैं। अगर आपको ये रेसिपी पसंद आई हो तो लाइक कीजिए एंड चैनल को सब्सक्राइब कीजिए।